भैया हाँ बोलो मैडम। एक अच्छी सी ब्रा दिखाना। 36 चलेगा। छोटी दो। चलो भाई आज की नई वीडियो की तरफ। 32 चलेगा। और छोटी। 28। थोड़ी और। मैडम एक काम करो, बैंडेज लगा लो, पिंपल हुआ होगा। कहाँ से हो? हमें बता दो किस दुकान से मिल रहा है, हम भी उतने अच्छे अल्फाज लाना चाहते हैं।